मित्रों, स्वास्थ्य के अहिंसक नुस्खे श्रृंखला में आज हम खांसी के ऊपर कुछ परामर्श दे रहे हैं। कुछ घरेलू नुस्खों से हम नई खांसी या पुरानी खांसी, कोई भी खांसी हो, उस पे हम बहुत अच्छा रिजल्ट पा सकते हैं। देखिए, जो लौंग है उसको सेक करके मुंह में रखते हैं और उसका थूक अपने गले पे रेगुलर जाता है तो गले में होने वाले इन्फेक्शन के कारण की खांसी में बहुत अच्छा सुधार आता है। इसके सिवाय बूरा, काली मिर्च और मामूली सा घी, इनको दिन में 2 बार अगर हम लेते हैं, 1 चम्मच बूरा, उसमें 2 काली मिर्च ले लें और 1-2 बूंद घी डाल लें, और वह 2 बार लेने से भी बहुत अच्छी तरह से खांसी में सुधार आता है। एक अनार के छिलके का भी बहुत अच्छा प्रयोग होता है। अनार के छिलके हम सुखा के ले लें, चाहे गीला अनार आता है उसका छिलका लेके उसको मुंह में चूसते हैं, उसका रस चूसते हैं। किसका? छिलके का, अनार का नहीं। तो वह हमारे खांसी के लिए बहुत अच्छा फायदा करता है। मित्रों, 6 मुनक्के, 2 तुलसी के पत्ते और 1 काली मिर्च, इसको पीस करके तवे पे गरम करके और चटनी बना करके इसको हम लेते हैं दिन में 2 बार, तो उससे पुरानी खांसी या साथ में बुखार भी हो वो भी सही हो जाता है। और भी सरल फॉर्मूला कि खांसी कफ के साथ हो तो सिके हुए चने, फुटाने या भुंगड़े जिसे बोलते हैं, वह 1 मुट्ठी हम शाम के भोजन के तुरंत बाद लेते हैं तो वह कफ बनने की प्रवृत्ति को रोकता है और खांसी में बहुत अच्छी तरह से लाभ मिलता है। मित्रों, सरल सरल नुस्खों से हम अपने स्वास्थ्य को लाभ को प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे ही सुंदर सरल नुस्खों के लिए देखते रहना। आगे भी हम सुंदर इसके प्रकरण बताएंगे। नमस्कार।